हाय गाइस, आज मेरे पास ये आहूजा का एम्पलीफायर आया हुआ है। इसका प्रॉब्लम ये है कि ऑडियो नहीं दे रहे हैं। देख सकते हैं ये प्रिंट जल गया है, पूरा बुरी तरह जले हुए है। और इसका दो डायोड भी फटे हुए हैं। डायोड का वैल्यू है 4007। मैं इसे खोल देता हूँ। और ये 500 वाट का एम्पलीफायर है। ये कस्टमर शायद ये गलत वायरिंग की वजह से ये शॉर्ट हुए है। ये मेरे दोस्त का एम्पलीफायर है, मैं अभी ला के बना रहा हूँ इसे। मैं ये दोनों डायोड को चेंज कर दूंगा। और इसका प्रिंट को भी ये शॉर्ट करना पड़ेंगे, क्योंकि प्रिंट तो बहुत बुरी तरह जल गए हैं। मैं इसे खोल देता हूँ। देख सकते हैं ये भी डायोड फटे हुए हैं। इसमें तो दिख रहा नहीं है, बट फटे हुए हैं। मैं अभी चेक किया था तो ये शॉर्ट भी बता रहे थे, और मैं देखा तो ठीक से तो ये फटे हुए थे। मैं इसके जगह में 4007 भी लगा दे रहा हूँ, नई वाली। ये आहूजा का अच्छा एम्पलीफायर है। ये बहुत कस्टमर यूज कर रहे हैं इसे। मैं इसे साफ़ कर देता हूँ। इसे अच्छी तरह साफ़ कर दूँगा और इसमें लगा दूँगा ये डायोड। मैं ये वीडियो बनाने सोचा नहीं था, बट मैं देखा था ये फॉल्ट आया हुआ, तो मैं सोचा कि वीडियो बना देता हूँ ताकि आप लोग भी थोड़ा जान सके। ये सिर्फ दो डायोड के चक्कर में ये ऑडियो नहीं आ रहे हैं। लाइन आ रहे हैं बट ये ऑडियो नहीं ले रहे थे। मैं इसे अच्छी तरह साफ़ कर दिया हूँ। मैं डायोड लगा देता हूँ और इसका प्लस माइनस देख के लगाएंगे। प्लस माइनस भी बोल सकते हैं या एनोड कैथोड भी बोल सकते हैं। मैं दोनों लेग को शॉर्ट करना पड़ेगा, क्योंकि प्रिंट ये तो जल गया है। मैं ये दोनों का लेग को शॉर्ट कर दूंगा। शॉर्ट कर देता हूँ इसे, देख सकते हैं। और जो एक्स्ट्रा लेग बचेंगे उसे काट दूंगा। मैं इसे कटर की मदद से काट देता हूँ। आगे सोल्डिंग मार देता हूँ। देख सकते हैं एक कटर की मदद से काट देता हूँ, उसके बाद सोल्डिंग मार दूंगा। और ये जो प्रिंट जले हुए हैं इसे भी वायर की मदद से मैं सोल्ड कर दूंगा। काम करेंगे अच्छी तरह से करेंगे ताकि आगे चलकर प्रॉब्लम ना हो। मैं वायर निकाल लेता हूँ और ये शॉर्ट कर दूंगा इसे। और अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं इसी तरह नया नया वीडियो लाता रहूँगा। अरे इम्पोर्टेंट पार्ट है, ये ड्राइवर सेक्शन है। अच्छी तरह सोल्ड करूँगा। मैं इसी चैनल पे ये मोबाइल का भी ये वीडियो अपलोड करता हूँ, बट मैं कुछ दिन से अपलोड नहीं कर रहा हूँ, टाइम नहीं हो रहा है इसलिए। वीडियो रेडी है बट और अपलोड करूँगा कुछ दिन में। हो गए है, मैं भी टेस्ट करके दिखाता हूँ।
मैं सीरीज लैम्प ऑन किया हूँ ताकि कुछ प्रॉब्लम रहने से पता चल जाए। जैक पिन भी लगा दिया हूँ, मैं आप लोग को दिखाऊंगा सिग्नल ले रहा है कि नहीं ले रहा है। देख सकते हैं अच्छी तरह से काम कर रहे हैं। जय हिंद।